फिर आगे नई प्रॉब्लम को लेके वॉशिंग मशीन की गियर बॉक्स के साथ। और ये इसमें प्रॉब्लम है, वैसे चल रही है। गियर बॉक्स बिल्कुल फ्री है, घूम ही नहीं रही है। अब इसको खोलते हैं पूरी को। कंडीशन इसमें भी सेम है, खुली खुल जाएगी नीचे से, यहीं से पेचकस से आप लगा खुल जाएगा ही। सबसे पहले हमने बेल्ट उतार दी, फिर हम एप्पल सीटर का बोल्ट खोल लेंगे। दस नंबर की गोटी लगी हुई है इसके अंदर, किसी में 10 की गोटी होती है, किसी में बोल्ट लगा हुआ होता है। ये निकल गया है और ये साफ़ है, कंडीशन इसकी काफ़ी हद तक। ये पुल्ली का बोल्ट जो है वो हमने खोल दिया है, ऐसे पुल्ली निकल जाएगी बाहर ये। अभी यहाँ से ये बोल्ट इसके पेचकस से या टेस्टर से हम खोल देंगे। हाँ भाई, गियर बॉक्स ना गियर बॉक्स खराब है। गियर बॉक्स की काम कोई भी हो, बिजली का सारे। और ये फायदे में बड़ी मशीन नाम है, छोटी मशीन नाम तो सबकी में खोलना पड़े। इसकी कोई सी मोटर बदलनी होगी बदल जाएगी। निकल गया गियर बॉक्स। ये खराब है ऐसे। ये पुराना गियर बॉक्स है, तो इसकी जगह हमने न्यू मॉडल का गियर बॉक्स ले लिया है। ये दूसरी वॉशिंग मशीन आती है, अपग्रेड मॉडल की, उसमें लग जाता है। और पुल्ली इसके अंदर जो पुराने वाली की लगी हुई है। और ये गियर बॉक्स लेके हम यहाँ से निकल लिए हैं। ये गियर बॉक्स रहे नए और पुराने दोनों। अभी जाके इसको लगाते हैं और अपनी स्प्लेंडर में धक्का मार के स्टार्ट करते हैं इसको भी। ये वाला गियर बॉक्स हम लगाएंगे और पुल्ली इसमें ऐसे कैसे लगेगी ये वाली, इसको भी हम आउट कर देंगे। इसका पेच नीचे का ले लेंगे और अभी इसको खुला हुआ ही कनेक्शन अभी करते हैं इसका। बने रहो। ये पुराने वाले गियर बॉक्स की रबड़ जो है निकाल के इसमें लगा दी है। और ये
वाली स्क्रू जो है इसके अंदर लगेंगे, जो कि 10 नंबर की गोटी से लग रही है। ये फंस गया है इसके अंदर। और 6 बोल्ट जो है इसके अंदर लगे हुए हैं, ये भी हम इसको कस देते हैं। गियर बॉक्स लगा दिया है, ठीक है। और बेल्ट इसकी ठीक है, लगभग बेल्ट लूज़ नहीं है, सही अच्छे से काम कर रहा है ये भी। आज फिर दिखा दी भाई गियर बॉक्स चेंज करके। बने रहो वीडियो में, और आगे फिर और कोई काम आओगे दिखाऊंगे तुमने।